दोस्तों ये पेडेस्टल फैन है। देखिए पंखा जो है चल नहीं रहा है। तो आज जो है ये बूस्ट जो है हम लोग चेंज करेंगे। तो देखिए साफ जो है कैसे जो है बूस्ट का अंदर जो है लूज हो रहा है। तो देखिए अंदर सामने तरफ का पीछे तरफ का दोनों जो है बहुत ही लूज है बूस्ट जो है। और बूस्ट जो है काफ़ी घिस चुका है, लेकिन साफ जो है इसका बिल्कुल सही है। पंखा जो है चल नहीं पा रहा था। शुरुआत का वीडियो जो है मैं बना नहीं पाया क्योंकि यहाँ पे बिजली का जो है थोड़ा सा प्रॉब्लम है। और जो है अंधेरा पड़ गया था मेरा शॉप में। तो वीडियो जो है अच्छी क्लैरिटी का बन नहीं पाएगा, इसके लिए मैंने जो है बनाया नहीं इसको। तो ये देखिए मैं फ़ैन का जो मोटर है इसको खोल दिया हूँ। तो आज जो है ये बूस्ट को हम लोग चेंज करेंगे और फ़ैन को जो है चालू करके दिखाएंगे। तो देखिए कोई कोई फ़ैन में जो है जहाँ पे कस्टर का जो बॉडी होता है उसमें थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है ये बूस्ट को निकालने के लिए। तो लेकिन यहाँ पे देखिए आप यहाँ पे जो तीन क्लैंप जो है पकड़ के रखा है, इसको जो है ये स्क्रू ड्राइवर की मदद से आप थोड़ा सा हटा देंगे तो इस तरह से ये बाहर चला आएगा। उसके बाद ये बूस्ट जो है आप आसानी से जो है बाहर निकाल सकते हो बूस्ट को। तो ये देखिए ये बूस्ट जो है काफ़ी ढीला हो चुका है। तो जिसके कारण जो है पंखा जो है जैसे ही इसको सप्लाई देंगे चल नहीं पाता है और एक साइड में जो है लग जाता है और जो है आवाज़ करने लगता है हूँ करके। तो अगर इस तरह का प्रॉब्लम सिचुएशन जो है आपका साथ भी जो है हो रहा है टेबल फैन स्टैंड फैन में, तो कहीं ना कहीं बूस्ट और साफ का प्रॉब्लम की वजह से ही है। तो ये देखिए सामने तरफ का भी मैं खोल रहा हूँ। तो ये दोनों को निकालेंगे, दोनों को चेंज कर देंगे हम लोग। तो दोनों में जो है नया बूस्ट लगा करके जो है फैन को जो है चालू करेंगे। तो देखिए दोस्तों ये नया बूस्ट है। तो ये देखिए इस तरह से, ये देखिए ये बिल्कुल सही है ये बूस्ट जो है। तो ये नया बूस्ट को हम लोग जो है लगाएंगे। तो वीडियो में बने रहिए दोस्तों। चैनल में नए हो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस करने के साथ ऑल बटन को प्रेस कर दीजिएगा। और कुछ भी डाउट है कमेंट करके पूछ सकते हो, कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा। तो ये देखिए नया बूस्ट को हमने जो है लगा दिया है। और ये स्क्रू ड्राइवर की मदद से जो यहाँ पे छोटा छोटा जो क्लैंप बना हुआ है उसको हम लोग पुश कर देंगे। और टाइट अच्छी तरह से टाइट करके जो है इसको दबाना है, लूज़ नहीं छोड़ना है। क्योंकि बूस्ट का जो होल्डर है ये लूज़ होगा तो पंखा चलते समय जो है फिर गड़बड़ हो जाएगा, पंखा जो है चल नहीं पाएगा। और रोटर जो है फैन का जो बॉडी है, यहाँ पे कोयल का जो स्टार्टर है यहाँ पे जो है टच होते रहेगा। तो ये देखिए इस प्रकार से जो है बिठा देना है। तो देखिए कोयल वगैरह बिल्कुल सही है, कोई भी प्रॉब्लम जो है नहीं है यहाँ पे कोयल में। सिर्फ ये बूस्ट का वजह से जो है ये पंखा जो है चल नहीं पा रहा था। जैसे ही सप्लाई देंगे हूँ करके जो है आवाज़ कर रहा है। तो कहीं ये इस तरह का प्रॉब्लम जो है आप भी जो है कहीं ना कहीं फेस किया होगा, देखे होंगे आप भी। तो ये जो है बूस्ट और साफ का वजह से ही होता है। ये ज़्यादातर आपका जो टेबल फैन और स्टैंड फैन होता है, पेडेस्टल फैन जो होता है उसमें ज़्यादातर जो है प्रॉब्लम इस तरह का होता है। तो ये बूस्ट का जो होल्डर है थोड़ा सा मुझे लूज लग रहा है। ये भी बराबर से बैठा नहीं बैठ पा रहा है यहाँ पे। इसको लगाने के बाद भी जो है बूस्ट जो है थोड़ा सा अंदर जो है ढीला पड़ रहा है। तो यहाँ पे कुछ ना कुछ जो है ये बूस्ट का नीचे तरफ में पैकिंग देना पड़ेगा। तो शायद किसी ने जो है फ़ैन जो है चल नहीं पा रहा है बोल के जो है थोक दिया होगा साफ को। तो ये बूस्ट का जो जगह है थोड़ा सा बाहर निकल गया है मेरे ख्याल से। तो थोड़ा सा यहाँ पे पैकिंग लगा करके जो है बूस्ट को बिठाएंगे। क्योंकि आप जब ये बूस्ट को लगाएंगे और इसके ऊपर में जो एक स्प्रिंग का टाइप का जो एक, ये देखिए ये जो स्टार टाइप का यहाँ पे बना हुआ है, दिया गया है। इसको लगाने के बाद ये जो होल्डर है इसको आप जब लगाएंगे दबाएंगे तो एकदम टाइट होना चाहिए। और आपको इस तरह से प्रेस करके जो यहाँ पे क्लेम बना के दिया हुआ है तीन क्लेम, इसको दबा करके जो है पकड़ लेना है। तो ये चीज़ का भी जो है लगाते समय थोड़ा सा ध्यान में रखना है आपको। बूस्ट जो है बिल्कुल लगने के बाद बिल्कुल टाइट होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आप
जो है बूस्ट को थोड़ा सा भी अपने हाथों से जो है इधर उधर करोगे, बूस्ट जो है इधर उधर घूम रहा है। अपने पोजीशन में बिल्कुल जो है लगे रहना चाहिए। तो ये देखिए बूस्ट जो है लग चुका है। अभी हम लोग फैन को जो है फिटिंग करेंगे। और ये फैन ये जो मोटर है, मोटर का जो फिटिंग करेंगे आप, तो फिटिंग करते समय जो है आप कैसे भी वो फिटिंग कर दीजिए। उसके बाद ही जो है फैन को जो है ये साफ़ को थोड़ा सा आप जो है इधर से उधर से ठोक करके जो है, या तो अपने हाथों से थोड़ा सा दबा करके इधर उधर दाएं बाएं दबा करके जो है थोड़ा सा लूज़ करेंगे। अगर आप कवर को लगाने के बाद बिल्कुल फ्री अगर मोटर जो है चल रहा है तो अच्छी बात है। अगर टाइट है तो थोड़ा सा आप साफ़ को इधर उधर घुमाएंगे तो बूस्ट जो है पोजीशन में आ जाएगा। उसके बाद जो है फैन जो है फ्री जो है घूमने लगेगा। और अच्छी बात सॉरी सबसे अच्छा चीज़ ये है कि आप जो है जब खोलेंगे ये बॉडी को, तो एक तरफ से जो है निशान लगा करके रख दीजिए कहीं एक तरफ में, और ताकि फिटिंग करते समय जो है वही निशान को देख करके आप जो है बॉडी को वही तरफ में जहाँ पे ये कंपनी फिटिंग करके दिया था तो उसी तरफ में उसको जो है फिटिंग कर पाए। तो अभी फ़िलहाल मैं 2 स्क्रू लगा करके इसको जो है चेक करेंगे। अगर फ़ैन जो है बिल्कुल अगर सही चलने लगा तो चारों स्क्रू को जो है लगाएंगे। तो देखिए फ़ैन जो है बिल्कुल अभी थोड़ा सा टाइट लग रहा है मुझे। तो इस तरह से थोड़ा सा देखिए बूस्ट जो है पोजीशन में आया नहीं अभी। तो इस तरह से आप हमर का इस्तेमाल मत कीजिएगा। आप कोई भी स्क्रू ड्राइवर लेकर के इसका जो उल्टा तरफ है यहाँ इस ये उल्टा तरफ से जो है थोड़ा सा इस तरह से दाएं बाएं अगर ठोक देंगे तो बूस्ट जो है जो अपना पोजीशन में आ जाएगा। उसके बाद जो है पंखा जो है फ्री चलने लगेगा। तो देखिए पंखा जो है बिल्कुल फ्री हो चुका है अभी। तो अभी इसमें सप्लाई दे करके चालू करके देखेंगे। तो देखिए पंखा जो है कोई भी रुकावट नहीं है, बिल्कुल सही जो है चल रहा है अभी। कोई दिक्कत नहीं है, तीनों का तीनों स्टेप बिल्कुल सही चल रहा है। तो वीडियो कैसा लगा लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।